الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الأول يبدأ بتكفينه وتجهيزه من غير تبذير ولا تقتير ميت کے ترکے میں ترتیب وار چار حقوق جاری ہوتے ہیں حق اول تجہیز و تکفین حق ثانی ادائے دیون از جمیع مال حق ثالث تنفیذ وصایا از ثلث مال حق رابع تقسیم بین الورثہ حق اول سے متعلق کل چار بحثیں ذکر کی جانی مقصود تھی جس میں سے بحث اول حق اول کی اولیت پر دلیل نقلی و عقلی بحث ثانی من غیر تبذیر ولا تقتیر کی وضاحت یہ دونوں بحثیں گزشتہ سبق میں ذکر کیے جا چکے تھے تیسری بحث اسئلہ ثلاثہ مع اجوبہ تین اہم سوال اور ان کے جواب پہلا سوال یہ ہے کہ مصنف علیہ الرحمہ نے جب الاول کہہ دیا تو یبدعو کی بظاہر ضرورت نہیں ہے یہ لفظ زائد معلوم ہوتا ہے جواباً عرض یہ ہے کہ شاید حق اول کی عظمت شان کے پیش نظر مصنف علیہ الرحمہ نے اس لفظ کا اضافہ کر دیا دوسرا سوال تجہیز کے بعد تکفین کے ذکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی اس لیے کہ لغت میں اصطلاح میں جب تجہیز کا لفظ بولا جاتا ہے تو تجہیز میں وہ سارے امور داخل ہوتے ہیں جو میت کے مرنے کے بعد سے قبر میں اتارے جانے تک پیش آتے ہیں غسل کفن پہنانا اس کو اٹھا کر لے کر جانا یہ ساری چیزیں اس میں داخل تو جب مصنف علیہ الرحمٰ نے تجہیز کا لفظ ذکر کر دیا تو تکفین بھی تجہیز میں داخل ہے اور جب داخل ہے تو تجہیز کے بعد تکفین کا لفظ یہ زائد معلوم ہوتا ہے اس کے جواب میں علماء یہ لکھتے ہیں کہ تکفین کے عظمت شان کے پیش نظر اس کی اہمیت کے پیش نظر مصنف علیہ الرحمٰ نے اس کا اضافہ کر دیا تیسرا سوال یہ ہے حقوق اربعہ تجہیز و تکفین ادائے دیون از جمیع مال تنفیذ وصایا از ثلث مال اور تقسیم بین الورثہ یہ چار حقوق میں ترتیب ضروری ہے کہ حق اول کو اول رکھنا ہے ثانی کو ثانی پر رکھنا ہے ثالث کو ثالث پر رابع کو رابع پر کوئی حق کسی سے مقدم یا مؤخر نہیں ہو سکتا ایسا کہنا کیسے صحیح ہو سکتا ہے کیونکہ ہم تین حقوق ایسے دیکھتے ہیں جو میت کے ترکے سے بھی مقدم ہوتے ہیں اور جب وہ تینوں حقوق میت کے ترکے سے مقدم ہو گئے تو ترکہ میت پر ان چار حقوق کو ترتیب وار جاری کرنا کیسے صحیح ہو سکتا ہے وہ تین حقوق کون کون سے ہیں سب سے پہلا حق اگر راہن شئے مرہونہ مرتہن کے پاس گروی رکھ دے مثلا آپ نے اپنا فریج مرتہن کے پاس گروی رکھا اور اس سے 20,000 روپیہ قرضہ لے لیا اور راہن کا انتقال ہو گیا قرض لینے والے کا انتقال ہو گیا اور اس نے اپنے ترکے میں سوائے اس شے مرہونہ فریج کے کوئی اور شے نہیں چھوڑی اور اس کے اوپر اس کے لیے اب اس کے ترکے کے اندر جب فریج ہے تو یہ ترکے کے اندر ترکہ جو فریج ہے اس میں وہ ترتیب وار چاروں حقوق جاری ہوں گے لیکن یہاں ان چاروں حقوق سے پہلے ایک حق آ گیا اور وہ ہے مرتہن کا حق لہٰذا مرتہن کا حق یہ ہے کہ مرتہن اس شے مرہونہ کو بیچ کر اپنا قرض وصول کرے گا تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ شے مرہونہ کے ساتھ میں مرتہن کا حق متعلق ہے
जो तजहीज़ो तकफीन अदाए दुयून तनवीज़े वसाया तकसीम बैनल वरासा से एक अलग हक है और जो चारों हकूक पर मुकदम है, फिर इन चारों हकूक को तरतीब वार जारी करना कैसे सही हो सकता है। दूसरी सूरत, दूसरा जो हक फुकहा जिक्र करते हैं वो ये है कि मैयत की ज़िंदगी में अगर मैयत का गुलाम कोई जिनायत कर दे, किसी का कोई नुकसान कर दे और फिर ये शख्स मर जाए, जिसका गुलाम है, जो गुलाम का मालिक है वो मर जाए और उसके तरके में इस गुलाम के अलावा कोई और सामान मौजूद ना हो, तो ऐसी सूरत में उलमा और फुकाहा ये लिखते हैं कि उस गुलाम को बेचकर सबसे पहले उसकी कीमत से जिसका नुकसान हुआ है उसकी तलाफी की जाएगी। तजीज़ो तकफीन अदाए दुयून और तनफीज़े वसाया और तकसीम बैनल वरसा वाला अमल शुरू नहीं किया जाएगा। यहाँ पर भी चारों हकूक पर एक हक मुकदम नजर आ रहा है, फिर इन चार हकूक को तरतीब वार आप कैसे जारी कर सकते। तीसरा हक, मुश्तरी ने बाए से कोई सामान उधार खरीदा, मसलन मुश्तरी को फ्रिज की जरूरत थी और उसने बाए के पास से 30,000 रुपए का फ्रिज खरीदा और उसको उधार खरीदा, बाए ने उसे दे दिया। अब मुश्तरी का इंतकाल होता है और उसके पास इस फ्रिज के अलावा कोई और सामान तरके के तौर पर मौजूद नहीं है। उलमा और फुकाहा ये लिखते हैं कि उस फ्रिज को बेचकर उसकी कीमत से पहले बाए का समन अदा किया जाएगा। तजीज़ो तकफीन अदाए दुयून तनफीज़े वसाया तकसीम बैनल वरसा, ये जो चार हुकूक हैं इनका इजरा अभी नहीं होगा, पहले उस फ्रिज को बेचकर मबी का समन बाए को अदा किया जाएगा, पे किया जाएगा। यहां पर भी आप देख रहे हैं कि चारों हकूक से एक हक मुकदम नजर आ रहा है। फिर मुसन्निफ का अल अव्वल युबदउ बितकफीनिही व तजहीज़िही इला आखिरी कहना कैसे सही हो। उन्हें तो पहले ये तीन हकूक जिक्र करना चाहिए और उसके बाद हकूक के अरबा को जिक्र करना चाहिए, ये एक बहुत अहम इश्काल है। इसका जवाब यह है कि ये इश्काल तरके के इस्तलाही तारीफ के अदम फहम की वजह से पैदा हुआ, इसीलिए हमने मबादियात के अंदर तरके की इस्तलाही तारीफ को बहुत अच्छी तरीके से समझाया था और हमने ये भी ताकीद की थी कि इस तारीफ को अच्छी तरह जहन नशीन कर लें, क्योंकि तरके की इस्तलाही तारीफ को समझ लेने के बाद बहुत सारे इश्कालात दूर हो जाते हैं। जैसे यहाँ एक कवि इश्काल खड़ा हो, तरके की इस्तलाही तारीफ है, मा तरकहुल मय्यितु खालियन अन तअल्लुकि हक़्क़िल ग़ैरि बिऐनिन मिनल अमवाल। तरका कहते हैं उन माल असबाब को जो मय्यित अपने पीछे छोड़े, खालियन अन तअल्लुकि हक़्क़िल ग़ैर, इस हाल में कि वो हक़ ग़ैर से खाली हो। पता ये चला कि माल तो छोड़ा लेकिन उस माल में गैर का हक अगर मुतालिक है तो वो तरके की तारीफ से बाहर है। ये जो तीन हकूक मोतरी जिक्र कर रहा है कि शय मरहूना के साथ में मुर्तहिन का हक वाबस्ता है, गुलाम की जात के साथ में हक़े तल्फ वाबस्ता है और मबी के साथ में उसके समन का हक बाए के लिए वाबस्ता है, ये तीनों माल चाहे शय मरहूना हो, चाहे गुलाम हो, चाहे मबी हो, ये तीनों माल माल तो हैं लेकिन खालियन अन ताल्लुक हक़्क़िल ग़ैर नहीं है, गैर का हक यहाँ मुतालिक है और जब गैर का हक मुतालिक है तो ये तरका ही नहीं है। हम यहाँ जो ये कह रहे हैं कि चार हकूक तरतीब वार जारी होंगे, सवाल पैदा हुआ कहाँ, तो उसका जवाब ये है कि मय्यित के तरके में चार हकूक तरतीब वार जारी होंगे और ये जो तीन हकूक को आप लेकर इश्काल कर रहे हैं ये तीन हकूक तरके की तारीफ से बाहर हैं। पता ये चला जिस पर आपका एतराज है वो हमारी मुराद नहीं है और जो हमारी मुराद है उस पर आपका कोई इश्काल नहीं है, फला इश्काल आले ही वला एतराज आले ही। चौथी बहस, मुसन्निफ अलैहि रहमा ने जो इबारत में अल्फाज का इस्तेमाल किया है उस पर एक हल्का से इश्काल है और उसका जवाब, अल अव्वल युबदउ बितकफीनिही व तजहीज़िही मिन गैरि तबज़ीरिन वला तक़दीरिन। तबज़ीर, तक़दीर, तबज़ीर के माना आते हैं फजूल खर्ची के,
इसी तब्जीर के साथ में एक लफ्ज मशहूर है इसराफ, इन दोनों का मुतरादिफ होना अहले लुगत के यहाँ मशहूर है, लेकिन तब्जीर और इसराफ में थोड़ा से फर्क है। इसराफ कहते हैं बर महल जरूरत से जायद खर्च करना, वला तुसरिफ इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुसरिफीन। तब्जीर कहते हैं बेमहल जरूरत से जायद खर्च करना, बरमहल 50 रुपए में पेट भर सकता है, 100 रुपए का खा रहे हैं आप, तो ये 50 रुपया जो जायद खर्च हो रहा है महल भूख में खाने में खर्च हो रहा है, पता है चला महल में जरूरत से जायद खर्च हुआ, ये इसराफ है। 5 जोड़ा कपड़े से काम चल सकता था, आपने 10 ले लिया, तो 5 ही जो जायद हुआ ये महल में जायद हुआ, महल में इजाफा हुआ है, लिहाजा इसे कहेंगे इसराफ। और तब्जीर कहेंगे बेमहल बेदरेग खर्च करना, महल के अलावा में खर्च करना। मसलन वो पैसा जो है ना नाच गानों में उड़ा रहा है, फजूलियात के अंदर उड़ा रहा है जिसमें उसके दीन और दुनिया का कोई फायदा नहीं है, तो इसे कहेंगे तब्जीर। यहां जो कपड़ों में कीमतन या अददन इजाफा हो रहा है तो ये इजाफा महल में हो रहा है, बेमहल नहीं हो रहा है। इसलिए मुसन्निफ अलैहि रहमा के लिए मुनासिब ये था कि यहाँ तब्जीर की बजाय इसराफ का लफ्ज इस्तेमाल करते, मिन गैरी इसराफिन वला तकतीरिन, इसलिए कि इसराफ महल में ज़रूरत से ज़ायद खर्च करने को कहते हैं, तो इसराफ का लफ्ज यहाँ फिट हो जाता। लेकिन उसके बावजूद मुसन्निफ अलैहि रहमा ने इसराफ के बजाय तब्जीर का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया, उसकी 2 वजह है। पहली वजह तो ये है कि इसराफ और तब्जीर इन दोनों के दरमियान तरादुफ मशहूर है, तरादुफ में शोहरत के पेश नज़र मुसन्निफ अलैहि रहमा ने तब्जीर का लफ्ज जिक्र कर दिया। दूसरा जवाब ये है कि तब्जीर और तकतीर में वज़न की हम आहंगी है, इसराफ और तकतीर में वज़न नहीं बैठ रहा था, तो वज़न को बिठाने के लिए मुसन्निफ अलैहि रहमा ने इसराफ की जगह पर तब्जीर का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया। ये आप हजरात के सामने अल अव्वलु युबदअ बितकफीनिही व तजहीज़िही मिन गैरि तब्जीरिन वला तकतीरिन, इस इबारत से मुतालिक कुल 4 बहसें मुकम्मल हुई। इजमालन उन 4 बहसों को फिर से समाअत फरमा लें। नंबर 1, हक़ अव्वल की अव्वलियत पर दलील नकली व अकली, हमने दलील नकली भी पेश किया था, दलील अकली भी पेश किया था कि तजहीज़ व तकफीन हुकूक़े सलासा पर मुकद्दम क्यों होगा। नंबर 2, तकतीर और तब्ज़ीर और तकतीर की वजाहत। नंबर 3 पर 3 अहम सवाल और उनका जवाब, और नंबर 4 पर तब्ज़ीर के इस्तेमाल पर एक इश्काल और उसका जवाब। इंशाअल्लाह आइंदा कल अदाए दुयून अस जमीए माल से मुतालिक मबाहिसे सिता 6 बहसों पर इंशाअल्लाह गुफ्तगू की जाएगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।